यार यहाँ पर जो है ना मैं ईंटें लेके आया हूँ, तो ये देखिए ये सारी यहाँ पर पड़ी हुई हैं। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ ठीक हो। आज की वीडियो शुरू करते हैं। यार आज जो है ना वीडियो में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो आज मैं क्या करने वाला हूँ आप लोगों को चल के दिखाता हूँ। यार यहाँ पर जो है ना मैं ईंटें लेके आया हूँ, तो ये देखिए ये सारी यहाँ पर पड़ी हुई हैं। तो ये मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये मैं क्यों लेके आया हूँ। तो हम जो है ना चिकन हाउस बनाने वाले हैं। तो आप लोगों को चल के ऊपर दिखाता हूँ हम कहाँ पे बनाएंगे। और मट्टी भी मैं लेके आऊँगा, उसके बाद जो है ना इसका काम शुरू करेंगे। तो चल के आप लोगों को दिखाता हूँ हम कहाँ पर बनाएंगे। यार मैं जो है ना इस छत को जो है ना पूरा भरना चाहता हूँ। इस पे जो है ना जू बनाएंगे हम। तो जो जो आप लोगों को चीज़ें पसंद है वो आप लोग कमेंट में बताएं कि क्या क्या हम लेके आए। तो यहाँ पर ये जो मुर्गी बैठी हुई है ना, इसके लिए जो है ना यहाँ पर बनाएंगे। तो चिकन हाउस यहाँ पर बनेगा। यहाँ पर जो है ना दीवार निकालूंगा यहाँ तक, ठीक है ना। इसको थोड़ा सा लंबा कर देंगे, उसके बाद इसमें जो है ना मट्टी डालेंगे और ऊपर से जो है ना छत डाल देंगे, ताकि ये जो है ना सुकून से यहाँ पर रह सके। और मट्टी में जो है ना पानी हर रोज़ डालता रहूँगा, ताकि इनको जो है ना गर्मी ना लगे। और यहाँ पर जो है ना इस कबूतरों के खुडे को जो है ना फिर से आबाद करने वाले हैं। यहाँ पर जो है ना कबूतर लेके आऊँ हमें। तो आप लोग बताएं कि असील कबूतर लेके आऊँ या टुकड़ी वाले लेके आऊँ। तो जल्दी से आप लोग कमेंट में बताएं। और यहाँ पर जो है ना एक और खुड्डा बनाऊंगा, यहाँ पर जो है ना बतख रखूंगा। और मुर्गों का और मुर्गियों का यहाँ पर बनेगा। अगर वो लड़ेंगी तो उनके लिए इधर जो है ना साइड में बना देंगे। और इस साइड पे जो है ना वो यहाँ पर दीवार निकालेंगे, और इसमें जो है ना मिट्टी डाल के खरगोश अगर रखने होंगे तो ये वो भी यहाँ पर रखेंगे। अगर यहाँ पर गर्मी होगी तो फिर इधर छत डाल देंगे। मतलब इस पूरी छत को जो है ना भरना है। तो आप लोग जल्दी से कमेंट करेंगे क्या क्या लेके आऊँ। तो आप लोग सपोर्ट भी करते रहें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें, मेरी हिम्मत बढ़ाते रहें। तो इस छत पूरी जो है ना ये भर देंगे। और यहाँ पर एक छतरी भी लगाएंगे ताकि कबूतर जो है ना सुकून से बैठ सके। ये छत जो है ना मैं इधर तक जो है ना इसको कवर कर दूंगा, इधर जो है ना छत लगेगी। देखना आप लोग कितने अभी जो है ना मतलब इतना प्यारा बना दूंगा इस छत को। बहुत सारे एनिमल्स रखूंगा। और जो हमारे पास जेकी डॉग है ना, उसका बच्चा जो है ना अगले बच्चे जो होंगे वो मैंने सोचा है कि वो भी हम उनसे एक बच्चा लेंगे और अपनी छत पर रखेंगे। तो हम जो है ना मतलब पूरी छत अभी मैं कवर कर दूंगा एनिमल से। कोई भी जगह नहीं बचेगी जहाँ पर एनिमल नहीं होगा। यहाँ पर हंस होंगे, यहाँ पर डक्स होंगी, और यहाँ पर खरगोश होंगे, वहाँ पर मुर्गे होंगे, यहाँ पर कबूतर होंगे। जो जो आप लोगों को चीज़ें पसंद है वो भी कमेंट करते रहें, वो भी आहिस्ता आहिस्ता जो है ना लेके आऊँगा। सारी छत को जो है ना कवर करना है। और ये बेल जो है ना ये देखिए माशाल्लाह हर रोज़ जो है ना बढ़ती जा रही है, इधर हो जाएगी और ये भी छत कवर हो जाएगा। बहुत सारा जो है ना मज़ा आएगा। अब जो है ना हारने वाला नहीं हूँ। अभी जो है ना पूरी हिम्मत के साथ जो है ना पूरा काम करूँगा। हर रोज़ वीडियो आएगी। पहले तो मैं ऐसे ही बोलता था कि हर रोज़ वीडियो आएगी, लेकिन मेरी जो है ना हिम्मत कम हो जाती थी, क्योंकि आप लोग वीडियो नहीं देखते थे और सपोर्ट नहीं करते थे। अब जो है ना मुझे सपोर्ट मिली है, तो माशाल्लाह अभी वीडियो जो है ना चल रही है मेरी। इसीलिए जो है ना मेरी हिम्मत जो है ना दोबारा से उठ गई है। उठ नहीं गई मतलब आ गई है। तो यहाँ पर ये जो है ना ये चिक्स बचे हैं चार, ठीक है ना। इनमें से जो है ना एक ये सुस्त हो गया, ये बीमार हो गया, तो मुझे नहीं लगता कि ये अभी बचेगा। और ये जो है ना डंडियाँ यहाँ पर लगी हुई है, यहीं पे लगी हुई होंगी। और इधर साइड में खुड्डे बनाएंगे ताकि कबूतर जो है ना सुकून से रह सके। अभी जो है ना बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है। देख सकते हैं आप लोग कितने पसीने हो गए हैं मुझे। और यार यहाँ पर जो है ना एक गेट लगवाऊंगा, ताकि जो है ना कोई एनिमल्स यहाँ, कोई बिल्ली विल्ली यहाँ पर नहीं आए छत पे। तो पहले जो है ना इधर पीछे से जो है ना बिल्ली आती थी, अब नहीं आती। अगर आएगी भी तो मतलब उसका भी हल निकालूंगा। जेकी का बच्चा रखूंगा ना। अभी तो जेकी ने बच्चा ही नहीं दिया, पता नहीं कब देगी। उसके बाद वो थोड़ा सा बड़ा होगा, हम लेके आएंगे और उसको इधर जो है ना रखेंगे, ताकि कोई बिल्ली विल्ली यहाँ पर नहीं आए। हिफाजत करेगा सारे पंछियों की, उसको जो है ना अच्छे से ट्रेन करेंगे। और बहुत ही मज़ा आएगा। आप लोग बस वीडियो से जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये जो हम ये चिकन हाउस बना रहे हैं, इसकी जो है ना कल वीडियो आएगी। और इसको जो है ना मुकम्मल करेंगे, आप लोग देखना, इसको प्यारा बनाएंगे। आप लोग जल्दी से सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और हर आने वाली वीडियो आप लोगों को मिलती रहेगी। सब्सक्राइब करेंगे तो नोटिफिकेशन आप लोगों के पास आ जाएगा। तो जल्दी से आप लोग सपोर्ट करें। ईंटें तो यार मैंने गली में रखी हैं, वो आप लोगों को मैंने दिखा दी। और चिकनी मिट्टी जो है ना वो भी गली में पड़ी हुई है। तो रात के टाइम जो है ना ये काम हम स्टार्ट करेंगे। अभी जो है ना बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है, पसीने आप लोग देख सकते हैं। तो जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, और कल वीडियो आएगी जिसमें जो है ना हम इसका काम स्टार्ट करेंगे। और देखना कितना प्यारा इसको बनाते हैं। यहाँ पर जाली भी शायद लगाऊंगा मैं। तो आप लोग कमेंट में बताएं, अगर आप लोगों को आइडिया है तो कैसे बनाऊं मैं, जल्दी से कमेंट में बताएं, ताकि हम जो है ना रात को काम स्टार्ट करें। और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करते रहें।
अभी जो है ना यार इस मुर्गी को जो है ना बाहर लेके चलते हैं। इधर जो है ना बहुत ज़्यादा गर्मी है, ये देखिए इसने मुंह जो है ना खोला हुआ है, तो इसको ज़्यादा गर्मी लग रही है, तो इसके बच्चे जो है ना यहाँ पर मर जाएंगे। तो इनको जो है ना बाहर लेके चलते हैं, बाहर दरख्त है ना उनके नीचे दूसरे मुर्गे भी बैठते हैं, हमारे दूसरे जो हैं 3 मुर्गे हैं वो वहाँ पर बैठते हैं। इसको भी जो है ना बच्चों के साथ लेके चलते हैं उधर, सुकून से ये भी वहाँ पर बैठेंगे। चलो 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 चलो। चलो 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 यार, वो इस गली में मिट्टी पड़ी हुई है, ये देखें। तो ये मुर्गियां सामने से जा रही हैं, ये मिट्टी पड़ी हुई है, ये जो है ना हम यहाँ वहाँ पर लगाएंगे और इससे जो है ना चिकन हाउस बनाएंगे। तो इनको अभी भगाते हैं। चलो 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 चलो। तो यार अभी वीडियो को एंड करते हैं। तो आज की वीडियो तक थी, लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाएं। अल्लाह हाफिज़।